अगर आपको रात में खांसी परेशान कर रही है, नींद नहीं लेने दे रही है, तो बस एक घरेलू नुस्खे से आपको पूरा आराम मिलेगा। आप थोड़ी सी अजवाइन को कढ़ाई में भून के रख लें और प्लेट में निकाल लें। ठंडी हो जाए तो जितनी भुनी उतनी कच्ची मिला दें और उस नुस्खे को उसमें से 2 चुटकी लेके मुंह में दाब के सो जाए। चबाना नहीं है, अपने आप पूरी रात आपको खांसी नहीं आएगी, क्योंकि उसका रस गले से होके जाता रहेगा।